मेरा नाम संजना परिहार है, मैं मथुरा से आई हूँ। मेरा दर्द 8 महीने से था और एक सेशन में मेरा दर्द 100 में से 50% ठीक हो गया। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज करेंगे, लूज करेंगे। बस 1 मिनट के लिए सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बस हल्का सा नीचे आ जाएंगे, नीचे आएंगे, नीचे एक बार और सांस छोड़ो, एक वॉक करके आइए।